हे शिव, हे भोलेनाथ, हे मेरे शिशु के भावी जीवन के संरक्षक। आज एक गर्भवती माँ आपके चरणों में दोनों हाथों को जोड़कर प्रार्थना कर रही है। मेरी कोख में एक नन्ही सी आत्मा पल रही है जो अभी कुछ बोल नहीं सकती, लेकिन वो सुन रही है, अनुभव कर रही है मेरे हर भाव, हर विचार और हर प्रार्थना। हे ध्यानी योगेश्वर, आपका ध्यान साक्षात समाधि है। आप संसार से दूर रहकर भी संसार के कण कण में समाये हैं। आपका मौन ही सबसे बड़ी वाणी है। मेरा शिशु भी भीतर से गहराई से जुड़ा हो, वो भी संसार में रहकर शांत मन और स्थिर बुद्धि से कार्य करे। वो भी विवेकवान, ज्ञानी और ध्यान मग्न बने। उसके अंदर भी आत्म प्रकाश का दीप जले। हे त्रिलोकेश, अधर्म विनाशक, आपने असुरों, राक्षसों और अन्याय का नाश किया, पर क्रोध से नहीं, धर्म के लिए, प्रेम से और कर्तव्य से। मेरा शिशु भी इतना साहसी बने कि वह दुनिया के हर छल, पाप, अधर्म और भ्रष्टाचार को देखकर मौन ना रहे, बल्कि साहस, विवेक और समर्पण से सामना करे। वह एक ऐसा योद्धा बने जो अस्त्र से नहीं, चरित्र से लड़ता हो। हे नीलकंठ, विष पाई करुणा निधान, आपने संसार के हित के लिए विष पिया, पर अपना मन शांत रखा। आपने दूसरों के जीवन की रक्षा के लिए स्वयं को तपाया। मेरी संतान भी इतनी करुणामयी हो कि वो दूसरों के दुखों को समझे और दूसरों को शांति देने का माध्यम बन जाए। वो भी ऐसा बने कि जब संसार नकारात्मकता, हिंसा, ईर्ष्या और द्वेष से भर जाए तो वह शांति का स्तोत्र बन जाए। हे अर्धनारीश्वर, समत्व के देवता, आपने यह दिखाया कि नारी और पुरुष दो नहीं, एक ही पूर्णता के दो रूप है। आपने मां पार्वती को न केवल अपनी शक्ति माना, बल्कि अपने अस्तित्व को अर्धांग भी। हे शंभो, मेरी संतान भी हर स्त्री का मान सम्मान करे। वह हर नारी में एक माँ, एक बहन, एक देवी का दर्शन करे। वह कभी किसी स्त्री को अपमानित ना करे, बल्कि सदा सम्मान, श्रद्धा और संवेदना से भरा रहे। हे महाकाल, आपका प्रत्येक रूप, रुद्र हो या शांत शिव, एक ही बात सिखाता है कि परिस्थिति चाहे जैसी भी हो, भाव एक समान रहे। मेरा शिशु भी ऐसा बने कि वह सुख में अहंकारी ना हो और दुख में भी हताश ना हो। वह ऐसा बने कि हर परिस्थिति को स्वीकार कर सके और धैर्य, सहनशीलता और विश्वास से उसका सामना कर सके। हे नटराज, लय, संगीत और स्वनिर्णय के स्वामी, आपने सिखाया है कि जीवन की हर गति, हर संकट एक नृत्य है। बस उसके साथ लय में चलना सीखो। मेरा शिशु भी ऐसा बने कि वह कभी किसी और की राह पर अंधा अनुकरण ना करे, बल्कि अपनी राह खुद बनाए। वह स्वनिर्भर, स्वाभिमानी और रचनात्मक हो। हे कैलाशवासी,
कृतज्ञता और सेवा के प्रतीक। जब संसार मौन हो जाता है, आप शांत सेवा में लग जाते हैं। आप अपनी कृपा दिखाकर नहीं, बस अनुभव करा कर देते हैं। मेरी संतान भी ऐसी हो, वह दिखावे से नहीं, हृदय से सेवा करे, हर दिन कृतज्ञ रहे, हर किसी के जीवन में प्रकाश बनकर उतरे। हे अंबिका नाथ, सुख, शांति और संतोष के दाता, आपकी कृपा से ही संसार में सुख है, संतुलन है, संतान है। मुझे जो यह वरदान मिला है इस शिशु के रूप में, वह भी संपन्न हो, सक्षम हो, लेकिन अहंकारहीन हो। वह जो मिले उसमें संतुष्ट रहे, जो पास हो उसे बांट सके और कभी भी खुद को सबसे ऊंचा ना माने। अंत में हे विश्वनाथ, मेरी प्रार्थना है, मेरे गर्भ में जो यह दिव्य जीवन पल रहा है उसे आपके जैसे सभी दिव्य गुणों से युक्त कर दो। वह शिशु सिर्फ मेरा ही नहीं, इस जगत के लिए एक वरदान बने। हे शिव शंभु, करुणा के सागर, मेरे मातृत्व को सफल बनाओ, मेरे गर्भ को शुद्ध, शांत और दिव्य बनाओ। प्रभु, दिव्य बनाओ। ओम नमः शिवाय।